का वर्क करते हैं। अभी आज नॉर्मली जो सीजन चल रहा है, सीजन चेंज हुआ, मोस्ट ऑफ द पर्सन, मोस्ट ऑफ द पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम सम वायरल इन्फेक्टेड डिसीज, ये रेस्पिरेटरी डिसीज से सफर कर रहे हैं। जैसे किसी को कफ हो रहा है, किसी को कुछ हो रहा है, कुछ इन्वायरमेंटल चेंज होने की वजह से आपको भी चेंजेस हो रहे हैं। तो वो चेंजेस होने की वजह से जो भी चीज़ें होती हैं, तो उसके लिए हम लोग कौन कौन से ड्रग लेते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम से, तो वो चीज़ें हम आज डिस्कस करेंगे। ओके, नॉर्मली जो कफ होता है, कफ वो इज अ प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स ऑफ योर बॉडी। ये प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है बॉडी का। बॉडी को प्रोटेक्ट मीन्स नॉट टू विल प्रोटेक्ट योर बॉडी। कफ का मेन पर्पस क्या होता है कि व्हेनेवर कफ इज देयर, टू टाइप्स ऑफ कफ इज देयर। सपोज दिस इज रेस्पिरेटरी ट्रैक, ये आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक है, तो कफ का मेन पर्पस क्या होता है, which will expelling the unwanted foreign particle or microorganism. Suppose some microorganism is in your respiratory tract, dust particles in respiratory tract. So कफ क्यों प्रोड्यूस होता है? कफ नॉर्मली प्रोडक्शन ऑफ कफ इट विल बी स्टिकिंग। जो भी कफ प्रोड्यूस होता है, कफ क्या करता है, ये चीजों को स्टिक करता है और एक्सपेल करता है फ्रॉम रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। ओके, तो टू टाइप्स ऑफ कफ इज प्रेजेंट इन योर रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में दो टाइप्स के कफ प्रोड्यूस होते हैं। एक कफ प्रोड्यूस होता है यूजफुल कफ, उसको कहते हैं हम लोग प्रोडक्टिव कफ, और एक कफ प्रोड्यूस होता है यूजलेस कफ, वी कैन समझ नॉन प्रोडक्टिव। यूजफुल कफ जो होता है, हम लोगों ने इसे डिस्कस किया। ओके, यूजफुल कफ कब होता है कि वो जो भी अनवांटेड फॉरेन मटेरियल होता है उसको रिमूव करने के लिए, समझ में आ रहा है कि जब भी आपके बॉडी में, जब भी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री होगी, डस्ट की एंट्री होगी, फॉरेन पार्टिकल की एंट्री होगी, तो क्या करते हैं, ये अनवांटेड चीजें, तो उसको रिमूव करने के लिए बॉडी, और उसको ड्रेन करने के लिए, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ड्रेन करने के लिए, उसके लिए मतलब यूजफुल का प्रोड्यूस होता है, वो रिमूव करने के लिए। समझ में आ रहा है? yes, जो भी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अनवांटेड चीजें हैं उसको जो भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की चीजें हैं उसको एक्सपेल करने के लिए आपका यूजफुल कफ का प्रोडक्शन होता है। अब नॉन यूजफुल कफ कब प्रोड्यूस होता है? नॉर्मली व्हाट विल हैपन, जब अनवांटेड पार्टिकल आ गया आपके बॉडी में, तो क्या होगा, आइए हम आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसको स्टिमुलेट करते हैं। ओके, अब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को स्टिमुलेट करते हैं, अब जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कंसिस्ट ऑफ सम टाइप ऑफ सेल, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का क्या होता है, जो म्यूकोसल सेल्स होते हैं वो कोलमनरी एपिथेलियल सेल्स, इनहेरिटेड एपिथेलियल सेल इज देयर, दैट सेल इज गेट एक्सप्लोडेड, इन दैट सेल पर्टिकुलर रिसेप्टर इज प्रेजेंट। कफ प्रोड्यूस करने के लिए क्या होता है कि कुछ रिसेप्टर होते हैं आपके रेस्पिरेटरी, एक होता है मैकेनिकल रिसेप्टर और एक होता है कीमो रिसेप्टर, और एक होता है स्टेट्स रिसेप्टर व्हिच इज प्रेजेंट ऑन योर गन्स। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसेप्टर इज देयर, और रिसेप्टर जब भी स्टिमुलेट होते हैं, सो ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ दैट रिसेप्टर मैसेज goes to your central nervous system, or in your central nervous system curve center is there, और due to curve center more curve is produced। समझ में आ रहा है? तो यूजफुल और यूजलेस कफ इज देयर। यूजफुल तो देख लिया हम लोग ने, और नॉन यूजलेस कफ प्रोड्यूस होता है कि जब बहुत ज्यादा प्रोटेक्टेड, जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री होगी आपकी, और आपके मैकेनिकल रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर को अननेसेसरली स्टिमुलेट करे। जब भी जो कब प्रोड्यूस होता है कि आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री होती है, या फिर जो अनवांटेड डस्ट है, अनवांटेड फॉरेन मटेरियल है, दैट मटेरियल इज एंटर इन योर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो वो जो चीजें होती है, जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म में आप बोलते हो ना थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, ओके, तो थ्रोट इन्फेक्शन होने के बाद आपको क्या होता है, कफ प्रोड्यूस होता है ना। क्यों वो कफ क्यों प्रोड्यूस होता है, ज्यादा कफ क्यों प्रोड्यूस होता है, व्हिच विल ट्राई टू रिमूव दैट माइक्रो ऑर्गेनिज्म। वो क्या करते हैं, वो कफ के थ्रू आपके वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिमूव करने के, तो वो इरिटेट होने की वजह से वो जो भी चीज है, जैसे ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जुटा होता है, अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, स्टिमुलेट योर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो भी है उसको कंटिन्यूअसली स्टिमुलेट करेगा, और वहां पर क्या है, मैकेनिकल रिसेप्टर है, कीमो रिसेप्टर है, डिफरेंट टाइप ऑफ रिसेप्टर इज देयर, एंड दिस रिसेप्टर इज कनेक्टेड विद योर afferent nerve ending। वो रिसेप्टर किससे कनेक्ट है, आपके afferent nerve ending है, that afferent nerve ending gives signal to your central nervous system, and in your central nervous system curve center is there, or due to activation of that center more and more curve is produced। So we can reduce useless curve। हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग useless curve को reduce करते हैं, we could not reduce useful curve। If we are reducing the useful curve, so certain complication is there। आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ड्राई हो जाएगा, आपके इंजरी के चांसेस बढ़ जाते हैं, डिफरेंट कॉम्प्लिकेशन इज देयर।
Okay, so in that condition we could not suppress यूजफुल कफ। हम लोग कौन से कफ को सप्रेस कर सकते हैं? यूजलेस कफ को, जिसकी जरूरत नहीं है, जो अननेसेसरी प्रोड्यूस हो रहा है उस कफ को। और वो क्यों प्रोड्यूस होता है? क्योंकि जब भी माइक्रोऑर्गेनिज्म की एंट्री होती है, जब भी फॉरेन मटेरियल की एंट्री होती है, जब भी अनवांटेड मटेरियल की एंट्री होती है, तो ये अनवांटेड फॉरेन मटेरियल आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को स्टिमुलेट करते हैं। और वो जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है वहाँ पे कुछ रिसेप्टर होते हैं, वो रिसेप्टर किससे कनेक्टेड होते हैं? एफरेंट न्यूरॉन्स। किससे कनेक्टेड है? एफरेंट नर्व एंडिंग। और वो स्टिमुलेट करते हैं, जिसकी वजह से सिग्नल कहाँ जाता है? आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को, एंड देन इन सेंट्रल नर्वस सिस्टम कफ सेंटर। Got it? So that's why more and more cough is produces. So we have to reducing cough by using different type of drug. Drug for cough. Cough के लिए हम लोग कौन से drug utilize कर सकते हैं? So these are the some drugs which are utilized in the treatment of cough. So broadly classified into 4-5 categories. First one is pharyngeal demulsion. Pharyngeal demulsion है, example is lozenges, syrups, glycerin or liquid. Next category is expectorant. The next category है expectorant, which are also known as mucokinetics. These are further classified into two categories: bronchial secretion enhancer है और mucolytics है. So bronchial secretion enhancer है potassium citrate है, potassium iodide है, guaifenesin है, toluene है, बसाका है और ammonium chloride है. Next drug is mucolytic bromohexane, ambroxol, acetylcysteine, carbocysteine. Then next category is antitussive drug. Antitussive mainly directly act on your cough center. It will suppress your cough center. So these are further classified into three categories: opioid, non-opioids, and antihistaminic. Opioids are codeine, ethyl morphine, or clopidogrel. Non-opioids are noscotin, dextromethorphan, clofeniramine. और एंटीहिस्टामिन का क्लोफेनेराइड, डाइक्लोरमाइड और प्रोविटाजिन, एंड एडवान दैट इज ब्रोंकोलाइडर, साल्बुटामोल और टर्बुटामोल. These are the drugs which we can use for cough. cough के लिए हम लोग यूटिलाइज करते हैं. Now let me discuss one by one their mechanism of action कि how exactly they act on your respiratory. कौन से मेथड किस तरह से वो आपके रेस्पिरेटरी को एक्ट करते हैं और आपके कफ को रिड्यूस करते हैं. तो हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे. तो फर्स्ट कैटेगरी दैट इज डिमल्सन, पेरिंगियल डिमल्सन. हम लोग जो पहली कैटेगरी का जो ड्रग है हम लोग डिमल्सन को यूटिलाइज कैसे करते हैं, उसका मैकेनिज्म क्या है हम लोग एग्जैक्टली देखेंगे. ओके, सो वी ऑलरेडी डिस्कस है कि हम लोग ने ऑलरेडी क्या डिस्कस किया. सपोज दिस योर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में क्या होते हैं आपके तो सीलिएटेड कॉलर में एपिथेलियल सेल्स है. तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट क्या होता है कि सीलिएटेड कॉलर में एपिथेलियल सेल. सपोज एंट्री ऑफ एनी माइक्रोऑर्गेनिज्म है, उसमें क्या होता है कि कोई माइक्रोऑर्गेनिज्म की एंट्री हो गई. ओके, फॉरेन पार्टिकल की एंट्री हो गई. सो व्हाट विल हैपन, दिस फॉरेन पार्टिकल विल स्टिमुलेट योर रिसेप्टर. दिस फॉरेन पार्टिकल विल स्टिमुलेट योर रिसेप्टर. और ड्यू टू स्टिमुलेटिंग, ड्यू टू इरिटेटिंग, वो क्या करते हैं तो स्टिमुलेट करते हैं, इरिटेट करते हैं. सो इरिटेशन से क्या होता है, सम इन्फ्लेमेशन इसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में. और ड्यू टू इन्फ्लेमेशन व्हाट विल हैपन, रिसेप्टर इज गेट एक्टिवेटेड एंड थ्रू द एफरेंट न्यूरॉन सिग्नल गोस टू द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. आपका सिग्नल सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जाता है और अब क्या होता है वहाँ पे कफ सेंटर एक्टिवेट होता है एंड मोर कफ इज प्रोड्यूस्ड. समझ में आ रहा है. सिंपल मैकेनिज्म हम लोग ऑलरेडी देखा था. So we are discussing the mechanism of demulsion, but before going to start the mechanism of action of demulsion, we must know how exactly changes takes place in the respiratory. कि whenever the entry of microorganism, whenever entry of any foreign material, whenever entry of any unwanted material, कि जब भी unwanted material की foreign material की entry होती है तो आपके respiratory को irritate करता है, तो उससे क्या changes होते हैं. तो normally क्या होता है कि जैसे माइक्रोऑर्गेनिज्म है तो वो आपके सीलिएटेड कॉलर एपिथेलियल सेल को इरिटेट करेगा, इरिटेट करेगा या फिर जो भी हो चीजें तो स्टिमुलेट करेगा. तो स्टिमुलेट करने की वजह से क्या होता है कि वो आपके एफरेंट न्यूरॉन से सिग्नल जाता है आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम. सो व्हेनेवर वी आर यूजिंग डिमल्सन, जब हम डिमल्सन का यूटिलाइज करते हैं तो सपोज दिस योर रेस्पिरेटरी, आपका ये रेस्पिरेटरी है. ओके, तो नॉर्मली क्या होता है डिमल्सन फॉर्म वन टाइप ऑफ लेयर. डिमल्सन क्या काम करता है, एक कोट फॉर्म करता है. समझ में आ रहा है. इट विल प्रोड्यूस वन टाइप ऑफ कोट. एक कोट फॉर्म करता है, एक लेयर फॉर्मेशन करता है. सो व्हाट विल हैपन, व्हाटएवर द माइक्रोऑर्गेनिज्म, व्हाटएवर द अनवांटेड मटेरियल इज गेट स्टिक टू दैट कोट. समझ में आ रहा है. देखो
कब कब प्रोड्यूस हो रहा था, जब ये लेयर आपका जो पार्ट है ये स्टिमुलेट हो रहा था, इसको स्टिमुलेट होने की वजह से इस पे पर इंफ्लेमेशन होने की वजह से कहां जा रहा था सिग्नल, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। लेकिन आप जब डिमल्सन यूटिलाइज करते हो तो डिमल्सन कौन से, डिमल्सन विल बी लोजन से सिरप लिस्नो लिकोराइड, दिस टाइप ऑफ ड्रग व्हाट इट विल बी डू, इट विल सिंपली फॉर्म वन टाइप ऑफ कोट, एक लेयर फॉर्मेशन करता है। क्या फॉर्मेशन करता है, एक लेयर फॉर्मेशन फॉर्म करता है, और वो लेयर को क्या स्टिक हो जाता है, जो माइक्रोऑर्गेनिज्म है, जो डस्ट मोइटीज है, ओके। अब वो चीज इसको स्टिक होगी तो इसको स्टिक नहीं होगी, समझ में आ रहा है। ये आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, आपका रेस्पिरेटरी पहले क्या हो रहा था कि आपको लेने से पहले आपका एकदम आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में इरिटेशन हो रहा था, वो इरिटेशन हो रहा था जिसकी वजह से ज्यादा से ज्यादा कफ प्रोड्यूस हो रहा था। लेकिन क्या हुआ, आपने क्या यूटिलाइज किया, लोजेंजेस यूटिलाइज किया, आपने क्या यूज किया, डिमल्सन यूटिलाइज किया। तो डिमल्सन यूटिलाइज करने से क्या होगा, व्हाट विल हैपन, डिमल्सन इज रिस्पांसिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ वन टाइप ऑफ कोट, वन टाइप ऑफ लेयर, एक टाइप का लेयर फॉर्मेशन फॉर्म कर देता है। और वो लेयर फॉर्मेशन होने के बाद क्या होता है, व्हाटएवर माइक्रोऑर्गेनिज्म इज देयर, व्हाटएवर फॉरेन मटेरियल इज देयर, दीस थिंग विल गेट स्टिक टू दैट लेयर, वो लेयर को स्टिक हो जाती है। अब वो लेयर को स्टिक होगी तो जो आपका इरिटेशन हो रहा है जिसकी वजह से वो चीजें ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाती है। एंड अगर आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इरिटेट नहीं हो रहा है तो कब प्रोड्यूस होगा, कि नॉन यूजफुल द यूजलेस द, समझ में आ रहा है। तो पहले क्या हो रहा था कि जब हम लोग अपने डिमल्सन नहीं लिया था तो पहले क्या होता, डायरेक्टली आपके माइक्रोऑर्गेनिज्म की एंट्री हुई और वो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो आपके सेल्स है वो उसको स्टिमुलेट कर रहा था। सो ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ दैट सेल्स व्हाट विल हैपन, थ्रू द एफरेंट न्यूरॉन्स की वजह से सिग्नल कहां जा रहा था, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, और कफ प्रोड्यूस हो रहा था। और वो ज्यादा से ज्यादा कफ प्रोड्यूस, अननेसेसरी कफ ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा था। तो आपने क्या यूटिलाइज किया, सिंपली यू यूटिलाइजेस लोजेंजेस, आपने लोजेंजेस लिया, आपने क्या किया, डिमल्सन लिया। अब हम लोग पेशेंट को डिमल्सन देते हैं तो डिमल्सन का सिंपली क्या काम होता है, कुछ नहीं करता है, वो सिंपली एक लेयर फॉर्म कर देता है आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर। तो एक लेयर फॉर्मेशन हो जाता है। तो लेयर फॉर्मेशन के बाद व्हाटएवर द मटेरियल इज देयर, जो भी आपका मटेरियल है, फॉरेन मटेरियल है, माइक्रोऑर्गेनिज्म है, दे गेट स्टिक टू ऑन दैट लेयर। तो आप वो लेयर पे स्टिक हो जाता है तो क्या होगा, ये आपका जो चीज है, आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है वो फ्री हो जाता है। अब अगर फ्री हो गया तो वहां पर स्टिमुलेट नहीं होगा, समझ में आ रहा है। अननेसेसरीली आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट स्टिमुलेट नहीं होगा। अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट स्टिमुलेट नहीं होगा तो क्या होगा, सिग्नल जाएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, नहीं जाएगा। और सिग्नल नहीं गया तो जो कफ है, अननेसेसरीली जो कफ प्रोड्यूस हो रहा है वो ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा, ओके। और फिर जब आप एक्सपेल करोगे तो ये माइक्रोऑर्गेनिज्म बाद में एक्सपेल हो जाएगा उसको, ओके। सो इन दिस वे लोजेंजेस विल वर्क, गॉट गेट इट, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट कैटेगरी में डिस्कस एक्सपेक्टोरेट। एक्सपेक्टोरेट नेक्स्ट सेल वेंटिलेट, इट विल एक्सपेलिंग द कफ, ओके। एक्सपेक्टोरेट में दो टाइप की कैटेगरी है, ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर है, दूसरा म्यूकोलाइटिस। Secretion enhancer means name self indicate, what it will do, simply to enhance the bronchial secretion। वो क्या करेगा, आपके bronchial secretion को enhance करेगा, आपके जो mucus gland है उसको stimulate करेगा, ओके। नेक्स्ट है म्यूकोलाइटिस। म्यूकोलाइटिस मींस म्यूकस, म्यूको मतलब म्यूकस, लाइटिस मींस ब्रेक डाउन, इट विल ब्रेक डाउन योर म्यूकस, इट विल ब्रेक डाउन योर कफ। तो ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर जो भी पोटेशियम साइट्रेट है, आयोडाइड है, व्हाट इट विल डू, सी सिंपली व्हाट विल हैपन, दिस ड्रग विल स्टिमुलेट योर म्यूकस ग्लैंड। ये क्या करेंगे, आपके म्यूकस ग्लैंड को स्टिमुलेट करेंगे। और म्यूकस ग्लैंड को स्टिमुलेट करने से क्या होगा, your mucus gland, whenever your mucus gland gets stimulated, so it will produce more and more mucus। तो क्या प्रोड्यूस करेगा, म्यूकस प्रोड्यूस करेगा। और जब म्यूकस का ज्यादा प्रोडक्शन होगा तो क्या होगा, जो आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में म्यूकस का प्रोडक्शन ज्यादा होगा तो क्या होगा, जब वो म्यूकस आएगा आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, सो जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो वो म्यूकस को जाकर स्टिक हो जाएंगे और वो म्यूकस एक्सपेल हो जाएंगे। समझ में आ रहा है। ये जो ड्रग है सिंपली आपके जो म्यूकस ग्लैंड होते हैं वो ग्लैंड में आपको स्टिमुलेट करता है। तो जब वो ग्लैंड को स्टिमुलेट कर रहे हैं तो ग्लैंड को स्टिमुलेट करने की वजह से क्या होता है कि आपका जो म्यूकस ग्लैंड है इट इज एबल टू प्रोड्यूस मोर एंड मोर म्यूकस। वो ज़्यादा से ज़्यादा म्यूकस को प्रोड्यूस करेगा और ज़्यादा जब म्यूकस का प्रोडक्शन हो जाता है तो जब आप म्यूकस का प्रोडक्शन है, जब म्यूकस आता है
तो म्यूकस की वजह से क्या होता है कि म्यूकस से आपके जो मटेरियल है माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो जाके स्टिक हो जाते हैं और स्टिक होने की वजह से आप एक्सपेल करते हो उसको। सो इन दिस वे यू कैन रिड्यूस दी कफ। समझ में आ रहा है? इस तरह से आप जो इरिटेशन है जो आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में प्रॉब्लम है आप उस तरह से ओवरकम कर सकते हैं। गॉट इट? एसोसिएटेड विद दिस ड्रग जो एक्सपेक्टोरेट ड्रग ये जो एक्सपेक्टोरेट का मेन प्रॉब्लम क्या है, इट विल एक्ट ऑन योर थायराइड फंक्शन। ये थायराइड फंक्शन को ज़्यादा व्हेनेवर यू आर यूटिलाइजिंग ओवरडोज, व्हेनेवर यू आर यूटिलाइजिंग एक्सेसिव डोज, जब ज़्यादा यूटिलाइज में लॉन्ग टर्म यूटिलाइजेशन करते हो आप लोग, तो ड्यू टू लॉन्ग टर्म यूटिलाइजेशन इट विल अफेक्ट ऑन योर थायराइड function of thyroid gland, it will reduces the function of thyroid gland और chances of development of hypothyroidism is there. Got it? ये एक्सपेक्टोरेंट का मेन प्रॉब्लम क्या है कि जब आप ये ड्रग लॉन्ग टर्म यूटिलाइज करते हो, ज़्यादा यूटिलाइज करते हो, तो ये आपके थायराइड फंक्शन पे अफेक्ट करता है और आपके थायराइड फंक्शन पे अफेक्ट करने की वजह से क्या होता है, आपका हाइपोथायराइडिज्म होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट it is mucolitis. In that first one is bronchitis. Mucolitis means it will break down your cough. ये क्या करता है, कफ को ब्रेक डाउन करता है। कैसे? सिंपली what it will do, simply it will first one is bromohexane. First is bromohexane. Bromohexane actually is a derivative of alcoholite vesicine. Vesicine का derivative है alcoholite vesicine और it is obtained from the Hydrozoa vesica. Okay, it shows mucolitis as well as mucokinetic action. It shows both action. ये ब्रोंकियल सिक्रेशन को इनहांस भी करता है और आपके जो म्यूकस को उसको ब्रेक डाउन भी करता है। कैसे ब्रेक डाउन करता है? सिंपली इट विल डीपोलराइज, इट विल रिस्पांसिबल फॉर डीपोलराइजेस योर म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स। डीपोलराइज म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स, जो आपको म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स होते हैं उसका डीपोलराइज करते हैं। तो डीपोलराइज करने की वजह से एज वेल एज इट विल लिबरेटिंग मोर एंड मोर लाइसोसोमल एंजाइम। ये लाइसोसोमल एंजाइम को का सिक्रेशन बढ़ा देता है और लाइसोसोमल एंजाइम का क्या काम है, इट विल ब्रेक डाउन, जो आपका ब्रेक डाउन है कफ को ब्रेक डाउन करता है और जो कफ का ब्रेक डाउन होगा, ग्लूकोज का ब्रेक डाउन होगा, तो जो उसका विस्कोसिटी है रिड्यूस हो जाती है, स्लाइटली वाटरी सिक्रेशन हो जाता है और उसकी वजह से इजीली एक्सपेल होती है, जो एक्सपेल होती है। समझ में आ रहा है? तो ये जो ड्रग है म्यूकोलाइटिस एक्चुअली इज अ डेरिवेटिव ऑफ अल्कोलाइट वेसिसिन। अल्कोलाइट वेसिसिन का डेरिवेटिव एक्चुअली इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम Hydrozoa vesica and it shows both action, mucolytic as well as mucokinetic. तो ये क्या करता है, सिंपली डीपोलराइज, ये डीपॉलीमराइज करता है। डीपॉलीमराइज किसका करता है? आपके म्यूकोपॉलीसैकेराइड का, डायरेक्टली एज वेल एज इनडायरेक्टली। सो जो आपका स्पूटम है, डीपॉलीमराइज की वजह से जो आपका स्पूटम है उसका ब्रेकडाउन हो जाता है और जो स्पूटम का ब्रेकडाउन हो गया तो जो स्पूटम की विस्कोसिटी होती है वो विस्कोसिटी रिड्यूस हो जाती है और यू कैन इजीली एक्सपेल। Okay, as well as this drug also responsible for liberating more and more lysosomal enzyme और lysosomal enzyme का भी बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन मतलब सिक्रेशन करता है, लिबरेशन करता है। तो लाइसोसोम का फंक्शन आपको पता है कि लाइसोसोम मेनली व्हाट इट विल डू, सिंपली इट विल ब्रेक डाउन द स्पूटम। लाइसोसोम क्या करता है, आपके स्पूटम का ब्रेक डाउन करता है। व्हेनेवर ब्रेकडाउन ऑफ योर स्पूटम इज देयर सो विस्कोसिटी रिड्यूसेस और जब विस्कोसिटी रिड्यूस होता है सो यू कैन इजीली एक्सपेल कफ, जो आप एक्सपेल कर सकते हो और एक एक्सपेल करने की वजह से उसके साथ क्या आता है बाहर, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो उसको जाके ग्लूकोज को स्टिक हो जाते हैं और स्टिक होने की वजह से जो भी इरिटेंट सब्सटेंस है जो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इरिटेट करते थे, जैसे हम लोगों ने देखा था विस्कोसिटी कम हो गई तो जो आपका कफ आएगा, म्यूकस आएगा, तो म्यूकस क्या लेके बाहर आएगा, जो भी आपका इरिटेंट है, जो भी आपका अनवांटेड सब्सटेंस है वो उसको जाकर स्टिक हो जाएंगे और वो चीज़ें बाहर आ गई। अगर वो चीज़ें बाहर आ गई तो आपका रेस्पिरेटरी इरिटेट नहीं होगा और इरिटेट नहीं होगा तो आपका जो कोई मैसेज आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर नहीं आएगा और इस तरह से आपके इरिटेशन और आपका कफ रिड्यूस होगा। गॉट इट? नेक्स्ट ड्रग इज एम्ब्रोक्सोल। जो नेक्स्ट कैटेगरी का ड्रग है एम्ब्रोक्सोल है। एम्ब्रोक्सोल शो सेम एक्शन लाइक थ्रोम्बोहेक्सिन। एम्ब्रोक्सोल की जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है सेम जैसे थ्रोम्बोहेक्सिन की, उसी तरह एम्ब्रोक्सोल भी एक्शन शो करता है। नाउ नेक्स्ट ड्रग इज एसिटाइलसिस्टीन। एसिटाइलसिस्टीन है, व्हाट इट विल बी डू, इट विल ओपन डाइसल्फाइड बॉन्ड ऑफ म्यूकोप्रोटीन।
जो स्पूटम होता है उसमें होता है म्यूकोप्रोटीन, म्यूकोप्रोटीन होता है। तो ये ड्रग क्या करता है, सिंपली ओपन द डाइसल्फाइड बॉन्ड, जो डाइसल्फाइड बॉन्ड होता है इनका म्यूकोप्रोटीन का, उसको ओपन कर देता है। और वो ओपन होने की वजह से क्या होता है, विस्कोसिटी रिड्यूस होता है। समझ में आ रहा है? एसिटाइलसिस्टीन भी सिमिलरली वर्क करता है। ये क्या करता है, ब्रेक डाउन करेगा। ये म्यूकोलाइटिक्स क्या है, एसिटाइलसिस्टीन म्यूकोलाइटिक्स मींस व्हाट, इट विल ब्रेक डाउन योर स्पूटम। ये आपके स्पूटम को, आपके कफ का ब्रेक डाउन करेगा। किस तरह से ब्रेक डाउन करेगा, सिंपली इट विल ओपन द डाइसल्फाइड बॉन्ड। जो आपके स्पूटम में म्यूकोप्रोटीन्स होते हैं उसमें होते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड, तो वो डाइसल्फाइड बॉन्ड को ओपन कर देगा और उसके ओपन होने की वजह से आपकी विस्कोसिटी रिड्यूस हो जाती है। और जब भी विस्कोसिटी रिड्यूस हो जाती है तो आपका इजी एक्सपेंशन होगा। इसकी वजह से आपका जो इरिटेंट सब्सटेंस है वो बॉडी से बाहर होगा। सो इस तरह से म्यूकोलाइटिक्स और म्यूकोकाइनेटिक्स वर्क करते हैं। ब्रोंकियल सिक्रेशन यहाँ से क्या करते हैं, सिंपली एक वर्क ऑन योर म्यूकस ग्लैंड। ये म्यूकस ग्लैंड को जाके स्टिमुलेट करते हैं, जिसकी वजह से ज्यादा से ज्यादा म्यूकस बाहर आता है और उस म्यूकस को आपका फॉरेन बैक्टीरिया स्टिक हो जाता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्टिक हो जाता है और जो भी एक्सपेंशन होता है। और जो म्यूकोलाइटिक्स है उसको ब्रेक डाउन करते हैं। ब्रेक डाउन कैसे करते हैं, प्रोपोहेक्सिन और एंड्रोक्सोल ये क्या करते हैं, डीपोलराइजेशन, डीपॉलीमराइज करते हैं। डीपॉलीमराइजेशन किसका करते हैं, ग्लूकोपॉलीसैकेराइड्स का, जिसकी वजह से विस्कोसिटी रिड्यूस होती है। एज वेल एज ये ड्रग क्या करते हैं, लाइसोसोमल एंजाइम का लिबरेशन ज्यादा करते हैं। और लाइसोसोमल एंजाइम का मेन फंक्शन क्या है कि लाइसोसोम ब्रेक डाउन करता है। नेक्स्ट जो ड्रग है एसिटाइलसिस्टीन, एसिटाइलसिस्टीन सिंपली ये भी क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है म्यूकोलाइटिक्स। ये भी ब्रेक डाउन करता है, क्या करता है, सिंपली ओपन द डाइसल्फाइड बॉन्ड। जो आपके म्यूकोप्रोटीन्स होते हैं उनका डाइसल्फाइड बॉन्ड को ओपन कर दिया तो उसकी वजह से क्या होता है, आपकी विस्कोसिटी रिड्यूस होती है। और जब भी विस्कोसिटी रिड्यूस होती है तो जो एक्सपेंशन होता है वो इजी होता है। व्हाट इन दिस वी कैन एक्सप्लेन these two categories of remaining drugs we will discuss in next